गांव में बहुत तेज बारिश हो रही थी। लड़की अपने झोपड़ी से बारिश को देख रही थी और काफी डरी हुई थी क्योंकि उसका घर टूटने वाला था। तभी एक छोटा बच्चा दौड़ते हुए आता है और लड़की के झोपड़ी में छुप जाता है। लड़की कुछ समझ पाती जब तक उधर से एक सांप भी गुस्से में दौड़ता हुआ आता है। लड़की समझ जाती है कि छोटा बच्चे ने सांप के बच्चे को मारा हो। लड़की उस सांप की मदद करने के लिए सांप के साथ उसके बच्चे के पास जाती है। सांप का बच्चा बैठ के रो रहा होता है क्योंकि उसके सिर पर चोट लगी थी। लड़की जल्दी से वहां से दौड़ते हुए घर आती है और घर से दवाई का बॉक्स लेकर जाती है और सांप के बच्चे के घाव पर मरहम पट्टी करती है। फिर सांप का बच्चा रोने लगता क्योंकि अपने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।